मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब। सुबह सुबह उठ गया हूँ यार। आपको तो पता है मेरे पास डॉग है। गाइस सब कुछ ठीक है, लेकिन बस सुबह सुबह इतना उठ जाना ना बस थोड़ा सा परेशान करता है। लेकिन कोई बात नहीं, अपने डॉग के लिए कुछ भी। देख लो भाई साहब को टहल रहे हैं। अभी आप लोगों को एक मस्ती करके दिखाता हूँ। ये जो बंदा बैठा है अभी देखो कैसे मैं इसे डराता हूँ। मेरा डॉग इसके पास जा रहा है, मैं कुछ बोलूँगा नहीं अब। 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग। गाइस वो बंदा बहुत ज़्यादा डर गया था। मैं आपको बता नहीं सकता, मैं इतना ज़्यादा एंजॉय किया इसीलिए कैमरा ऑफ करना पड़ा। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं?